إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم وقال الله عز وجل لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر حمد و ثناء الله وحده لا شريك له درود و سلام امام الانبیاء سید الاولین والآخرین میرے اور آپ کے آقا و مولا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کے لیے واجب الاحترام مسلمان بھائیوں اور مسلمان بہنوں قرآن مجید کی سورہ نور کی ایک آیہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے جس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ عَمْرِ انہیں بچنا چاہیے کنہیں الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ عَمْرِ جو اللہ کے رسول کے طریقے کی مخالفت کرتے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے اپوزٹ چلتے ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑتے ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو ترک کرتے ہیں کس چیز سے بچنا چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت سے آپ کے طریقے کو چھوڑنے سے آپ کی سنت کو ترک کرنے سے یخالفون عن عمری اور اگر وہ اس سے نہیں باز آتے تو پھر ان کے لیے کیا ہے ان تصیبہم فتنہ کہ وہ کسی فتنے کا شکار ہو جائیں او عذاب علیم یا اللہ انہیں دردناک عذاب میں مبتلا کر دے اور دوسری آیت سورہ احزاب کی جو میں نے پڑھی ہے اس میں اللہ پاک فرماتے ہیں تمہارے لیے بہترین نمونہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں ہے ان کے طریقے میں ہے ان کے اسوہ حسنہ میں ہے ان کی سنتوں اور ان کی اداؤں میں لقد کان لکم تمہارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بہت سے مقامات پر یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ جو نبی بھیجا جاتا ہے اس کے پیچھے ایڈیالوجی اور فلسفہ اور مقصد یہ ہوتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی جائے اللہ کے حکم سے اللہ پاک فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم ایمان والو اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو اللہ کے رسول کی اللہ اور اللہ کے رسول کے حکموں سے باہر نکل کر اپنے عملوں کو ضائع نہ کرو اپنے عملوں کو ولا تبطلوا اعمالکم اپنے عملوں کو ضائع نہ کرو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اکبر ہمارے لیے بہترین اسوہ بہترین نمونہ کامل اور مکمل نبی رہبر ہادی مرشد امام حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے اور آپ کی سنتیں ذرا میں آپ کے سامنے سنت کا مفہوم بیان کرنا چاہتا ہوں سنت کہتے کسے ہیں
सुन्नत अरबी जबान में तरीके को कहते हैं। सुन्नत जो है वो उसवा को, जो अमल होता है उसको कहा जाता है, और मुहद्दिसीन की जबान में या मुस्तलहीन की जबान में सुन्नत कहते हैं हर उस अमल को जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हो, वो आपके कौल की शक्ल में, आपके फरमान की शक्ल में हो, या आपके अमल की शक्ल में हो, और तकरीर या अल्लाह के नबी के सामने किसी ने अमल किया हो और आपने उस पर खामोशी इख्तियार की हो, इसको सुन्नत कहते हैं। और मुहद्दिसीन कहते हैं कुल्लु मा वरदा अन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन कौलिन औ फेलिन औ तकरीर, सुन्नत हर उस चीज को कहते हैं जो अल्लाह के नबी से साबित हो, आपके कौल की शक्ल में, आपके फरमान की शक्ल में, आपके अमल की शक्ल में, या किसी ने आपके सामने कोई अमल किया आप उस पर खामोश रहे हो, और सिफातिन खल्कियतिन औ खुलुकिया, या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसा तरीका जो आपकी जात से ताल्लुक रखता हो, या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसा तरीका जो आपके अखलाक से ताल्लुक रखता हो, इसको सुन्नत कहते हैं। और फुकहा कहते हैं कि सुन्नत का मतलब यह है कि अल्लज़ी युहमदु आमिलुहु, कि जिसके करने वाले की तारीफ की जाए और उसे उस अमल के करने पे अल्लाह की तरफ से अजर और सवाब मिले, रिवार्ड मिले, वला युज़म्मु तारिकुहु, और जो उसे छोड़ता है उसकी मुजम्मत ना की जाए, उसे बुरा भला ना कहा जाए, ये फुकहा की इस्तिलाह है। मैंने आपके सामने आयत पढ़ी है फलयहज़रिल लज़ीना युखालिफूना अन अम्री, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी भी अमल की मुखालफत करते हैं, आपके किसी भी तरीके, आपकी किसी भी सुन्नत के अपोजिट चलते हैं, उन्हें इस बात से डरना चाहिए कि वो किसी फितने में मुब्तला हो जाएं या अल्लाह का कोई अजाब उनके ऊपर जो है वो आ जाए। मेरे अजीज भाइयों, सलफ़ सालेहीन की जिंदगी का अगर हम मुतालिया करते हैं तो वो किस कदर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के साथ वो वाबस्ता थे, वो अल्लाह के नबी की सुन्नतों पे किस तरह अमल करते थे। इमाम अहले सुन्नत वल जमाअ इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमतुल्लाह तआला अलैह के बारे में आता है, वो फरमाया करते थे कि मा कतबतु हदीसन इल्ला वकद अमिलतु अलैह, कहते हैं कि मैंने अपनी जिंदगी में कोई भी हदीस अगर लिखी है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो उस पर मैंने अमल जरूर किया। और इमाम अहमद इब्ने हंबल के बारे में आप जानते हैं कि 1 मिलियन से ज्यादा हदीसें अल्लाहु अकबर इमाम अहमद इब्ने हंबल की जात के हवाले से हम तक पहुंची। मुसनद इमाम अहमद जो है ये हदीस की बहुत बड़ी किताब है। तो इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं कि कोई भी हदीस मेरे सामने से गुजरती तो मैं उस पर अमल करता, हत्ता कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बड़ी मशहूर हदीस है, अल्लाह के नबी अबू तैबा एक बंदे का नाम था, वो बारबर था और हिजामा यानी रसूलुल्लाह सल्लम हिजामा करवाते थे उससे, तो कहते हैं कि वो हदीस मेरे सामने आई कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू तैबा से हिजामा करवाई और अबू तैबा को नबी अकरम सल्लम ने उजरत में 1 दीनार दिया, और कहते हैं कि मैं भी बारबर के पास गया और मैंने कहा कि मुझे भी हिजामा करो, और मैंने भी उसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की तबाह करते हुए 1 दीनार उसे मैंने पेश किया। ये उनकी मोहब्बत थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के साथ। अब्दुर्रहमान इब्ने महदी रहिमहुल्लाह कहते हैं कि मैंने सुफियान सौरी रहमतुल्लाह तआला अलैह से सुना, वो फरमाया करते थे कि मा बलगनी अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीसुन कत इल्ला अमिलतु बिही वलव मर्रा। इमाम सुफियान सौरी बहुत बड़े मुहद्दस हैं, वो फरमाया करते थे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई भी हदीस मेरे पास आती तो मैं उस पर 1 मरतबा कम अज कम जरूर अमल करता, 1 मरतबा जरूर मैं अमल करता। और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद बड़े मशहूर सहाबी हैं अल्लाह अकबर, वो फरमाया करते थे कि अल इक्तिसादु फी सुन्नति अहसनु मिन अल इज्तिहाद फिल बिदअ, लोगों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदा आपके तरीके को अपनाने में अगर बंदा थोड़ा सा भी अमल कर ले वो उसके लिए बेहतर है कि जो वो बिदत को इख्तियार करता है उसमें अपने आप को थका लेता है, उसमें अपने आप को जो है वो टाइट कर लेता है,
तो बिदत पे अमल करने से छोटा सा अमल जो अल्लाह के नबी की सुन्नत के मुताबिक हो ये उसके लिए ज्यादा बेहतर है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते थे, और इमाम इब्न कय्यम अल-जौज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह की वो बड़ी मशहूर बात है और बड़ी अजीम बात है, अल्लाह करे कि आज उम्मत इस बात को जो है वो अपना ले। वो फरमाया करते थे कि लौ तुरिकत सुननु लिल अमली, अगर उम्मत जो है वो नबी के तरीकों को छोड़ दे, यानी नबी के तरीके जो है वो छोड़ दिए जाए, लतकत्तअत सुननु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें जो है ये लोग भूल जाएंगे। लतकत्तअत ये जो है वो कट ऑफ हो जाएंगी, सुन्नतें जो है वो मुआशरे में मुसलमानों में तुम्हें नजर नहीं आएंगी। अल्लाहु अकबर वदरसत रुसूमुहा, और उसके आसार जो हैं, उसके निशानात, उसके साइन जो हैं, वो भी जो है वो मिट जाएंगे। वअफत आसारुहा, यानी सुन्नतें बाकी नहीं रहेंगी। और इसलिए मुहद्दिसीन ने एक चैप्टर कैम किया है उस जमाने में जब वो हदीसें नोट किया करते थे, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया से गुजरे हुए ज्यादा वक्त नहीं गुजरा था, तो वो फरमाया करते थे अस-सुनन अल-महजूरा, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी सुन्नतें जिन्हें छोड़ दिया गया, नसियम मनसिया, जिन्हें बुला दिया गया, उम्मत ने अपने अमल से उनको नकार दिया। अस-सुनन अल-महजूरा, वो ऐसी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदाएं, बेशुमार अदाएं हैं। जंगे कादसिया का वाकया आपने सुना होगा कि जंगे कादसिया में जब जो ईरानी थे, पर्शियन थे, जो फारसी थे, उनके मुकाबले में जब फतह नहीं हो रही थी, तो जो कमांडर इन चीफ था फौज का, उसने कहा कि क्या वजह है कि ये हम अल्लाह से दुआएं भी कर रहे हैं, कनूते नाजला भी पढ़ रहे हैं, अल्लाह से फतह मांग रहे हैं, लेकिन फतह नहीं हो रही, वजह क्या है? उन्होंने जायजा लिया तो उन्होंने कहा कि वजह यह है कि इस सफर में हमने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत को छोड़ दिया है, और वो सुन्नत क्या है कि नमाज से पहले मसवाक का इहतमाम करना। ये अमल जो है ये सुन्नत जो है ये हमारे अमल से निकल चुकी है। और उन्होंने फौरन पूरी फौज को ये हुक्म दिया कि आप अल्लाह के नबी की सुन्नत को जिंदा करो, क्योंकि सुन्नत का नूर होता है, सुन्नत की रोशनी होती है, सुन्नत की बरकत होती है। तो आप, उन्होंने कहा कि आप इस सुन्नत को जिंदा करो। उन्होंने फौरन जो है वो दरिया के किनारे पे बैठे हुए थे, उन्होंने फौरन जो है वो मसवाक का इस्तेमाल किया, और जब मुखालिफीन ने देखा कि ये तो दरख्तों की जो ब्रांचेस हैं उनको काट कर जो है ये खा रहे हैं, ये हमारा हाल क्या करेंगे, बगैर जंग के अल्लाह ताला उन्हें फतह अता फरमाया। उनके दिलों में अल्लाह ने ऐसा रोब और खौफ और दबदबा पैदा कर दिया कि वो उनका मुकाबला ही ना कर सके एक सुन्नत को अपनाने की वजह से। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो सुन्नतें जो उम्मत जो है आज अपने अमल से निकाल चुकी है, आपको तलाश करने पे भी वो सुन्नतें नहीं। और हम देखते हैं कि हम जो अपने तरीके बनाते हैं उस पर हम बड़ी शिद्दत के साथ, बड़ी सख्ती के साथ अमल करते हैं, लेकिन जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिए हुए बाबरकत नूरानी तरीके हैं उनका हमें कहीं भी कोई चीज नजर नहीं आती। उन, आज मैं चंद एक चीजें अर्ज करना चाहता हूं इस मुख्तसर वक्त में। उन सुन्नतों में से जो हमने बुला दी हैं, एक सुन्नत यह है कि फर्ज नमाज जो है वो तो मस्जिद में जमात के साथ पढ़ना फर्ज है। फर्ज नमाज जमात के साथ मस्जिद में पढ़ना ये फर्ज है, और बाकी जो नवाफल हैं, जो सुन्नतें हैं, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में पढ़ा करते थे। आज हमारे अमल में ये चीज नहीं है। हम जो है वो सुन्नतें भी ठीक है पढ़ सकते हैं, लेकिन अपने घरों में भी नवाफल का, सुन्नतों का एहतमाम करना। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी नमाज में कुछ हिस्सा अपने घर का भी रख लिया करो, कुछ हिस्सा जो है वो अपने घर में भी नमाज का रख लिया करो। वला तत्तखिज़ूहा क़बूरा, और अपने घरों को कब्रिस्तान न बनाओ, इसलिए कि कब्रिस्तान में नमाज पढ़ना जायज नहीं है। अपने घरों को कब्रिस्तान न बनाओ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाबिर बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा क़ज़ा अहदुकुम अस्सलात फी मस्जिदिन, अगर तुम में से कोई जमात के साथ मस्जिद में नमाज पढ़ता है,
فَلْيَجْعَلْ بَيْتِهِ نَصِيبًا مِنْهَا, तो उसे चाहिए कि वो उस नमाज का कुछ हिस्सा अपने घर के लिए भी रख ले। तो अपने उस नमाज का कुछ हिस्सा घर में क्या है, नवाफल पढ़ना, सुन्नतें जो हैं वो घर में पढ़ना। فَإِنَّ اللَّهَ جَاعِلٌ فِي بَيْتِهِ مِنْ صَلَاتِهِ خَيْرًا, इसलिए कि जब वो अपने घर में जाके नवाफल पढ़ता है, सुन्नतें पढ़ता है, तो अल्लाह ताला उस घर में खैर और बरकत पैदा फरमा देते हैं। आज हमारे मामलात क्या है, आप देखिए हमारे घरों में कितनी परेशानियां हैं जी, कितनी मियां बीवी की नचाकियां, औलाद नाफरमान है जी, जादू टूना और न जाने क्या क्या मुसीबतें और मुश्किलें हैं हमारे ऊपर, हम इन बातों का ख्याल नहीं करते। और इसकी वजह क्या है, इसकी वजह यह है कि हमने घरों में नवाफल का, सुन्नतों का इहतमाम करना छोड़ दिया है, हमने घरों में अल्लाह का जिक्र करना छोड़ दिया है, हमने घरों में वो अज़कार जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाए थे, वो हम अज़कार जो हैं घर में बैठ के नहीं करते, कुरान मजीद की तलावत नहीं होती, हमारे घरों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस का जो है वो फैमिली के लोग माशाल्लाह, यहाँ आपके बच्चे जो है वो यूनिवर्सिटियों में जाते हैं, कॉलेजों में जाते हैं, आप अपने बच्चों पे फख्र करते हैं कि मेरे बच्चे के अंदर ये खूबी है, ये क्वालिटी है, मेरा बच्चा ऐसे है, मेरा बच्चा ऐसे है, लेकिन कभी आप अपने उन बच्चों के साथ बैठ के किसी बच्चे से कहें कि आओ आज रियाज़ुस सालेहीन को पढ़ते हैं, आओ आज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का मुतालिया करते हैं, आओ आज अल्लाह के कुरान की किसी एक सूरत की तिलावत करते हैं, फिर उसकी जो है वो इंग्लिश में ट्रांसलेशन करते हैं। तो ये चीजें हमारे घरों से खत्म हो चुकी हैं। हाँ, 24 घंटे म्यूजिक चलता है, 24 घंटे ये जो दज्जाली मीडिया है वहां पे जो हमें सबक मिलता है हमारी औरतों को, ड्रामे चलते हैं, और वो ड्रामे जो घरों को बर्बाद किए हुए हैं, उनको तरीके सिखाए जाते हैं कि सास जो है उसने अपनी बहू के साथ कैसे दुश्मनी पैदा करनी है, और बहू ने अपनी सास को कैसे सबक सिखाना है, बेटे और बीवी के दरमियान कैसे लड़ाई डालनी है, ये सारी चीजें हमारे घरों में 24 घंटे चलती हैं। और फिर हम ये कहते हैं कि हमारे घरों में सुकून नहीं है, हमारे घरों के अंदर जो है वो बरकत नहीं है, खैर और बरकत पूरी नहीं पड़ी। कैसे पूरी पड़े, अगर हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को, आपकी एक एक नबी की सुन्नत के साथ अल्लाह ताला ने इतनी खैर और बरकत रखी है कि बयान नहीं किया जा सकता। वो पैगंबर जिसको अल्लाह ने रहमतुल आलमीन बना के भेजा, उसका कोई तरीका रहमत से खाली हो सकता है, नहीं हो सकता। तो मेरे अजीज भाइयों, ये चीजें हम भूल चुके हैं, हमारी जिंदगी से निकल चुके, घर में नवाफल का इहतमाम करना। और इसी तरह एक और देखने में आता है, मस्जिद में हम बैठे हुए हैं, मुअज्जिन अजान देता है, मुअज्जिन अजान दे रहा है, अपनी बातें हो रही हैं, गप्पे हो रही हैं, आपस में बातें कर रहे हैं जोर जोर से, मुअज्जिन अपनी अल्लाह की तरफ बुलाया, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, वो कह रहा है अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, और हम अपनी बकवास में मसरूफ हैं, अपनी बातों में, दुनिया की बातों में मसरूफ हैं। एक लम्हे के लिए हम खामोशी इख्तियार नहीं कर सकते, मस्जिद के अंदर अल्लाह के घर के अंदर खड़े हुए हैं। मुअज्जिन कह रहा है हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह। मेरे अजीज भाइयों, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत अबू सईद अल खुदरी फरमाते हैं रजी अल्लाह तआला अन्हु, इजा समितुम नदा फकूलु मिसला मा यकूलु मुअज्जिन, फरमाया जब तुम अजान सुनो तो जिस तरह मुअज्जिन कह रहा होता है उसकी एक एक जो उसको कह रहा है उसकी एक एक बात का जवाब दो। फकूलु मिसला मा यकूलु मुअज्जिन। अब्दुल्लाह बिन आमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा समितुमुल मुअज़्ज़िन फ़क़ूलू अल्लाहु मिस्ला मा यक़ूल, जब मुअज़्ज़िन को अजान देते हुए सुनो जैसे वो कह रहे वो अल्लाहु अकबर कहते हैं, तुम भी आहिस्ता से अपने जो है अल्लाहु अकबर कहो, वो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं, तुम भी अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, वो अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह कहते हैं, तुम भी उसका जवाब दो, वो हय्या अलस सलाह कहता है, तुम ला हौला वला कुव्वा पढ़ो, वो हय्या अलल फलाह कहता है, तुम ला हौला वला कुव्वा पढ़ो। और फरमाया जब तुम ये सारी अजान का ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह जब तुम ये सारी अजान का जवाब दे लो, फसल्लु अलैया, फिर मेरे ऊपर दुरूद पढ़ो, फिर मेरे ऊपर दुरूद पढ़ो, और मेरे ऊपर दुरूद पढ़ने के साथ वो दुआ मांगो, अल्लाह रब्बा हाज़िहि दावति तामति वस्सलातिल क़ाइमा आति मुहम्मदन वसीलता वल फ़ज़ीलता वबासु मक़ामन महमूदा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम एक दफा मेरे ऊपर दुरूद भेजते हो, अर्श वाला 10 मर्तबा तुम्हारे ऊपर दुरूद भेजता है।
और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम ये अल्लाह से मेरे लिए वसीला मांगते हो, आति मोहम्मद अल वसीला वल फजीला व बासु मकाम महमूदा, जब अल्लाह से मेरे लिए वसीला मांगते हो, मेरे लिए वो मकाम महमूद मांगते हो, फरमाया जो बंदा ये मेरे लिए दुआ करता है उसके लिए मेरी शफात वाजिब हो जाती है, हलत लहु शफा। और ये हमारा, ये हम जो गुनाहगार हैं, हैं जी, अल्लाह अकबर, ना जहां में अमां मिली कहां मिली। तो यानी इंसान जो है वो अपने आप पे जरा गौर तो करे कि हमारे पास सवाए गुनाहों की आलूदगी के, गुनाहों के जो है हमारे पास गुनाहों के अलावा है क्या। वहां पे शफीउल मुदनबीन हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात की गारंटी मिल रही है कि अगर तुम ये दुआ पढ़ोगे तो मेरी शफात तुम्हारे लिए वाजिब हो जाएगी। लेकिन नहीं ख्याल करते, अजान हो रही है, अपनी बातों में मसरूफ है, अपनी बातें किए जा रहे हैं। अल्लाह अकबर। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक बड़े अजीम सहाबी हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अर्शाद फरमाते हैं कि बंदा जब अजान का जवाब देता है और फरमाया जब वो आखिर में ला इलाहा इल्लल्लाह मुअज्जिन के जवाब में कहता है, फरमाया जब वो अपने दिल की सच्चाई के साथ, अपने दिल के इखलास के साथ जब वो ला इलाहा इल्लल्लाह कह लेता है, हलत लहुल जन्ना, अल्लाह उसके लिए जन्नत वाजिब कर देते हैं। इधर उसका अजान का जवाब मुकम्मल होता है, उधर अल्लाह से जन्नत की गारंटी मिल जाती है। ये सुन्नतें हम भूल चुके हैं, ये अल्लाह के नबी की अदाएं हमारी जिंदगी से निकल चुकी हैं। इसी तरीके से जो चीजें हम भूल चुके हैं बेशुमार हैं, लेकिन मैं चंद चीजों की तरफ अर्ज करना चाहता हूं। एक ये है कि फर्ज नमाज के बाद अजकार का एहतमाम, फर्ज नमाज के बाद अजकार का एहतमाम। आम तौर पे हमारे आदत ये है कि इधर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलाम, इमाम ने कहा, इमाम साहब भी मुक्तदियों की तरफ मुंह करके जो है वो एक रटी रटाई जो है वो दुआ मांगना शुरू कर देते हैं, और मुक्तदी भी वो साथ शामिल हो जाते हैं, एक ही सेकंड के अंदर वो दुआ खत्म होती है और फिर खड़े होकर सुनते शुरू कर देते हैं। लेकिन अल्लाह के नबी का तरीका ये नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें जो हम छोड़ चुके हैं, मस्जिदों में जाके तलाश करें, लोगों की जिंदगी में जाके इसे सर्च करें, आपको ये सुन्नतें नजर नहीं आएंगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका मुबारक ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहते तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कहते हैं कि हम जब अल्लाह के नबी अस्सलामु अलैकुम, छोटे छोटे बच्चे जो जिनके ऊपर भी नमाज फर्ज नहीं होती, वो कहा करते कि कुन्ना नारिफु तसरीफन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन सलातिही बितकबीर, हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज जब मुकम्मल होती हमें कैसे पता चलता, अल्लाहु अकबर की आवाज मस्जिद जो है वो गूंज जाती, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीन दफा अस्तगफिरुल्लाह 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 कहते। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था। मेरे अजीज भाइयों, नमाज के बाद के जो अज़कार हैं, अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम, अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका, अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा आतैता, ला इलाहा इल्लल्लाह, कितने अजकार हैं। ये अजकार आज हम इनका अहतमाम नहीं करते, आज हमें हमारे अमल से, हमारी जिंदगी से ये अजकार निकल चुके हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा फर्ज नमाज के बाद 33 टाइम सुबहान अल्लाह कह ले, 33 टाइम अल्हम्दुलिल्लाह कह ले, 33 टाइम अल्लाहु अकबर कह ले, और फरमाया आखिर में ये 99 बनते हैं, आखिर में एक मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर, ये पढ़ ले, फरमाया अगर उसके गुनाह जो है वो समुंदर की झाग के बराबर हो, अल्लाह पाक साहब को माफ कर दे। क्या है, हमें नजर आता है। इधर इमाम साहब ने अस्सलामु अलैकुम कहा, इधर हमारी दौड़े लग जाती है, हम ये नहीं देखते कि हमारे पीछे कोई बंदा नमाज भी पढ़ रहा है, किसी की नमाज तो पीछे से बाद में आया है, अभी उसकी नमाज बाकी है, हम आगे से एक दूसरे को, जैसे आप देखते हैं ना वो शीप जब उनका दरवाजा खोला जाए तो वो एक दूसरे को जो है वो पुश करते हुए धक्के देते हुए, अल्लाह के बंदो आप किसी कैद में थे जो आपको जो है कैद से निकाल दिया गया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम एक दूसरे को कहते हैं दुआ मांगे मेरे लिए, मैं किसी नेक साले बंदे को कहता हूं मेरे लिए दुआ करे, वो मुझे कहता है मेरे लिए दुआ करे, लेकिन कायनात के अंदर नबी के बाद, नबी के सहाबा के बाद
इस कायनात में अगर किसी का मर्तबा है तो वो अल्लाह के फरिश्तों का है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बंदा नमाज पढ़ने के बाद अपनी जगह पे बैठ के जिक्र अज़कार करता है, अल्लाह अपने नूरानी फरिश्ते मुकर्रर कर देता है, वो नूरानी फरिश्ते जब तक वो अपनी जगह पे अल्लाह का जिक्र करता रहता है उसके लिए दुआ मांगते रहते हैं, अल्लाहुम्मा अग़फिर लहु वरहमहु, अल्लाह इसकी मग़फ़रत फरमा दे, अल्लाह इसके ऊपर अपना रहम नाज़िल फरमा। तो नूरानी फरिश्तों की दुआ नसीब होती है, और हम इधर सलाम फेरा, इधर एक दूसरे को धक्के देते हुए मस्जिद से बाहर निकले, पीछे बंदा कोई नमाज पढ़ रहा है उसका हम ख्याल नहीं करते। ये वो सुन्नतें हैं जो हमारी जिंदगी से निकल चुकी हैं। अल्लाहु अकबर। हजरत अबू उमामा अल बाहली रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु बयान फरमाते, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो फर्ज नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ लेता है, मन करा आय कुरान मजीद की सबसे अजीम आयत, कुरान मजीद की सबसे अजीम आयत, फरमाया जो एक मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ लेता है, अब उसके और जन्नत के दरमियान फासला कितना रह जाता है, फरमाया उसकी मौत का, इधर उसकी आंखें बंद होंगी, इधर अल्लाह उसको जन्नत में पहुंचा देगा। कहां है ये अमल हमारी जिंदगी में भी नजर आता है? नहीं मेरे भाइयों, हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अर्शाद फरमाते हैं, फरमाते हैं, एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़ा, बड़े खुश नसीब थे वो सहाबा, आख़ज़ा बियदी, मेरा हाथ पकड़ा और पकड़ने के बाद फरमाया, या मुआज़ वल्लाही इन्नी लउहिब्बुक, ए मुआज़ मुझे मेरे अल्लाह की कसम है तो तेरे साथ प्यार करता हूं, ए मुआज़ मुझे मेरे अल्लाह की कसम मैं तेरे साथ मोहब्बत करता हूं। मेरे सामईन, मेरे सुनने वाले भाइयों, मेरी बहनों, जो इस वक्त मस्जिद में बैठे हो, तुम्हारे दिलो दिमाग जो है न जाने कहां पहुंचे हुए हैं, मैं आपको आपके दिलो दिमाग पे दस्तक देता हूं, वापस आओ मस्जिद में और इस अल्लाह के नबी की बात को सुनो। अल्लाह के नबी किसे फरमा रहे हैं? मुआज़ इब्न जबल को, और क्या कह रहे हैं? वल्लाही इन्नी लउहिब्बुक, मुआज़ मैं तेरे साथ अल्लाह की कसम प्यार करता हूं। तीन दफा अल्लाह के नबी रिपीट करते हैं, और तीन दफा रिपीट करने के बाद क्या फरमाते हैं? फरमाते हैं, मुआज़ जब नमाज मुकम्मल कर लिया करो तो ये दुआ पढ़ना ना भूला करो, रब्बी आइनी आला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नी इबादती। आप खुशकिस्मत हैं, ए नबी का कलमा पढ़ने वालों, आप खुशकिस्मत हैं कि आपके नबी की बातें आपके दिलो दिमाग तक पहुंचाई जा रही हैं। ए काश कि हम अपने अमल में बसा लें, हम चेंज नहीं होते, जिस डगर पे चले आ रहे हैं उसी पे 60, 70, 80, 90 साल की उम्र गुजर जाती, और ना हमारी नमाज दुरुस्त होती है, ना नबी की अदाएं, नबी की सुन्नतें हमारी जिंदगी में शामिल होती। अल्लाह अकबर। मैं अर्ज करना चाहता हूं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो अदाएं, वो सुन्नतें जो हमसे जो है आज उम्मत इनको भूल चुकी है, उनमें एक सफों का सीधा करना, ये अमल भी आज उम्मत भुला चुकी है। मुत्तफ़क़ुन अलैह रिवायत बुखारी और मुस्लिम की, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सब सुफूफकुम फइन्न तस्वियतस्सुफूफ मिन इक़ामतिस्सलाह, अल्लाह ने क्या हुक्म दिया? अकीमुस सलात, नमाज को कायम करो, और नमाज की इकामत क्या है? सफों को सीधा करना, सफों को बराबर करना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अबू मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के कंधे पकड़कर, कान यमसहु मनाकिबा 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 ना, वो हमारे कंधे पकड़ के हमें सफों में सीधा करते। आज सफों की क्या कैफियत होती है, क्या हालत हुआ जाए मस्जिदों में, एक एक फिट का जो है वो फासला होता है, कोई आगे खड़ा है, कोई पीछे खड़ा है, पांव मिले हुए नहीं है, सब सीधी नहीं है। अल्लाह अकबर। फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो हमारे कंधे पकड़ के हमारी सफ सीधा किया करते, हमारी सफों के अंदर जो खाली जगह होती, जो गैप्स होते उनको फिल किया करते, और फरमाया करते, ला तख्तलिफू, एक दूसरे से आगे ना खड़ा हुआ करो, अगर तुमने ऐसे किया फतख्तलिफ कुलूबकुम, अल्लाह तुम्हारे दिलों को टेढ़ा कर दे। आज हमारे अंदर एक इमाम के पीछे, एक ही साहब में खड़े हुए, एक ही मस्जिद में, एक ही वक्त में जब नमाज पढ़ते हैं, नमाज पढ़ने से पहले भी लड़ रहे होते हैं, नमाज का सलाम फेरने के बाद भी लड़ रहे होते हैं, वही नफरत, वही कीना, वही बुगज, वही हसद, वही दुश्मनी। क्यों? इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
जिस चीज के साथ मोहब्बत की गारंटी दी थी वो तो हमारी जिंदगी से निकली हुई है। नमाजों की दुरुस्त, सफों की दुरुस्तगी, सफों को सीधा करना, लोग जो है इस बात पे नाराज हो जाते हैं ये कि आप क्या कर रहे हैं, नहीं मैंने इधर ही खड़ा होना है, मैं नहीं सब सीधी करता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सब सच्चों से सच्चे नबी है। अल्लाह के नबी नुमान इब्न बशीर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बंदे को देखा, वो सबसे आगे निकला, उसका सीना जो है रा रजुलन बादियन सदरहु मिन सफ, उसका सीना जो है वो सबसे बाहर निकला हुआ है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इबादल्लाह, ऐ अल्लाह के बंदो, लतुसबुन्ना सुफूफकुम, अपनी सफों को सीधा कर लो, वगरना अल्लाह जो है वो तुम्हारे दिलों में नफरत पैदा कर देगा, अल्लाह जो है वो तुम्हारे चेहरे मसख कर देगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपनी सफों के अंदर शैतान के लिए जगह खाली न छोड़ा करो, ये शैतान तुम्हारी नमाजों को बर्बाद करता है। और इसी तरीके से हमारी जो सुन्नतें हमने अल्लाह के नबी की छोड़ी हुई हैं उनमें एक और बहुत अजीम अमल है, बहुत अजीम अमल है, वो ये है कि नमाज पढ़ने वाला अपने आगे सूत्रे का एहतमाम करे। सूत्रे का मतलब क्या होता है? सूत्रे का मतलब ये होता है कि अपने आगे कोई एक निशान रखे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बगैर सूत्रे के नमाज नहीं पढ़ी खुली जगह पर, आपने हुक्म दिया है, आपका अमल है, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन का अमल है, और नमाज पढ़ने वाला इसका एहतमाम करे सूत्रे का। सहाबा जो थे वो जब मस्जिद नबवी में आते तो उनकी कोशिश होती कि ये जो पिलर्स है इनके पीछे नमाज पढ़े, दीवार के साथ लग के नमाज पढ़े, आगे कोई ना कोई चीज़ होती। इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमतुल्लाह तआला अलैह ने एक बंदे से कहा कि भाई सूत्रे का एहतमाम करो, वो कहता है जो आगे बंदा नमाज का इंतजार कर रहा था मैंने उसे ही अपना सूत्रा बना लिया। लेकिन सूत्रे का एहतमाम ये ज़रूरी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लौ यअलमुल मारु बैन यदी अल-मुसल्ली, यानी नमाज पढ़ने वाले के सामने से अगर कोई बंदा गुजरता है, अगर वो जान ले कि इसके अंदर कितना गुनाह है, तो वो बंदा 40 साल तक इंतजार करे कि ये नमाज पढ़ने वाला नमाज मुकम्मल कर ले तो फिर मैं आगे से गुजरूंगा। 40 साल तक इस बात का इंतजार करे, खैर अल्लाहु, ये उसके लिए बेहतर है कि वो उससे आगे गुजर कर अपना अमल खराब कर ले, अपना अमल बर्बाद कर ले। हमारा क्या है, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, दौड़े लग जाती, नहीं देखते कि पीछे कोई बंदा जो है वो नमाज में बाद में आया, वो भी उसकी नमाज मुकम्मल नहीं, उसके आगे से हम गुजर रहे। 40 साल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो लोग हैं उनको भी हुक्म दिया कि आप भी सूत्रे का एहतमाम करें। हम ख्याल नहीं करते, एक बंदा आता है वो बिल्कुल पीछे दीवार के साथ खड़ा होकर नमाज पढ़ना शुरू कर देता है, अब आगे सारी जगह खाली है, अब वो दूसरे लोगों को गुनाहगार कर रहा है। नहीं, ये वो सुनते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि जो इंसान को अपनानी चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर कोई बंदा सूत्रा रख के नमाज पढ़ता है और फिर उसके आगे से कोई बंदा गुजरना चाहता है, फरमाया फइन अबा, अगर उसको रोके हाथ के साथ, आगे हाथ करके उसको रोक दे, फइन अबा, अगर वो इनकार करता है कि नहीं मैंने गुजरना है, फल युकातिल हु, फिर उसके साथ लड़ाई करे। क्यों? इसलिए कि वो शैतान है, वो इंसान नहीं है जो किसी की नमाज को खराब कर रहा है। मेरे अजीज भाइयों, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजीम अदाएं और सुन्नतें आज उम्मत जो है इनको भूल चुकी है, बेशुमार हैं, लेकिन मैंने मुनासिब समझा कि इनकी तरफ थोड़ा सा इशारा किया जाए ताकि अल्लाह ताला हमें तौफीक दे, हम अपने अमल में इन अदाओं को, इन सुन्नतों को अपनाएं, और हमें इबादत में वो मज़ा और वो टेस्ट नसीब हो जो सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, अल्लाह के नेक लोग, अल्लाह के वली जो है, जो उनको नमाज और इबादत के अंदर टेस्ट मिलता है, हमें भी वो टेस्ट नसीब हो। अक़ुलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तकीन والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم
واخذ من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعل منهم. اللهم يا غافر الذنوب اغفر لنا وارحمنا انك انت الغفور الرحيم. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. اللهم يا شافي الامراض اشف امراضنا وامراض المسلمين. اللهم اشفهم بشفائك. اللهم داوهم بدوائك. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعة نبيك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا ناصر الأحزاب انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم أعزنا ولا تذلنا. اللهم انصر اخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم انصر اخواننا في فلسطين. اللهم كن لهم مؤيدا وحافظا وناصرا يا رب العالمين. عباد الله رحمكم الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون. اقم الصلاه.